तो ये आवाज़ सुनी, ये जब आप अपने कार के ब्रेक को अप्लाई करते हो तो ये आवाज़ कार में से आती है। तो इसके कुछ 5 रीज़न जो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। ये आवाज़ तब आती है जब आपके मेटल डिस्क घिस जाती है, तो कभी भी लो क्वालिटी के ब्रेक पैड्स कार में मत लगवाना। सेकेंड, रस्टेड डिस्प्ले। अगर आपकी गाड़ी बारिश में या बाहर खड़ी रहती है जिसके कारण डिस्क में रस्ट लग जाती है तो आपके कार के ब्रेक में से आवाज़ आती है। थर्ड, गंदी गाड़ी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आपके डिस्क में कोई पत्थर या कुछ फंस जाए जिससे ब्रेक मारने पर आवाज़ आ सकता है। अगर आप पत्थर को नहीं निकलवाते तो जिससे आपका डिस्क डैमेज भी हो सकता है और अनेबल भी हो सकती है। फिर जिसको इग्नोर भी किया जा सकता है क्योंकि मॉनिटर आ जाने से भी आवाज़ होने का कारण बन सकता है। ऐसे कंटेंट के लिए खुदार मोटर को फॉलो करें और विज़िट करें।